রক্তদান মহদ্দান মানবিকতার স্বার্থে অনেকেই রক্ত দিয়ে থাকেন আগরতলা অসম আসাম রাইফেলস সদর দপ্তরে একুশ সেক্টরের তত্ত্বাবধানে একটি মেগা রক্তদান শিবিরের আয়োজন করা হয় বৃহস্পতিবার উদ্বোধক হিসেবে উপস্থিত ছিলেন মন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী আসাম রাইফেলস জোয়ানদের রক্তদানে এগিয়ে আসার জন্য ধন্যবাদ জ্ঞাপন করেন মন্ত্রী অনুষ্ঠানে রক্তদাতাদের উৎসাহিত করেন মন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী এই রক্তদান শিবিরকে কেন্দ্র করে আসাম রাইফেলস জোয়ানদের মধ্যে উৎসাহ এবং উদ্দীপনা পরিলক্ষিত হয় कांचनपुर से फोन आता है साकून से फोन आता है धर्मनगर से फोन आता है रात को ग्यारह बजे ग्यारह बजे कोई समय नहीं रहता कि भाई साहब मेरा माता मेरा पिता मेरा रिश्तेदार मेरा दोस्त जी में है आईजीएम में है आई एल एस में है ऑपरेशन होना है खून की जरूरत है एक यूनिट ब्लड चाहिए दो यूनिट ब्लड चाहिए उसको अरेंज नहीं कर पा रहा है और आप लोग समझ सकते आदमी गजयपुर से आता है शाहबुन से आता है अगर तुम्हारा तो जान पहचान नहीं है फ्रोन कौन देगा उसको ब्लैड में भी नहीं है तो तभी हमें ऐसा लगता है कि ये फ्रोन देके अगर हम उसको मदद कर सकते हैं तो एक फीलिंग होता है कि अच्छा किया एक आदमी को हम बचा पाए एक ऑपरेशन हो नहीं रहा है हो नहीं, नहीं, नहीं।, नहीं, नहीं। डॉक्टर बोलते हैं कि आप खून लेके आओ खून के लिए कमी के लिए ऑपरेशन हो नहीं रहा है अगर हम करा सकते हैं अच्छा लगता है कि सोसाइटी के लिए हमने कुछ किया हमारे देश में हमारे स्टेट में खून का जो जरूरत है उससे कहीं कम सप्लाई है जो हर टाइम चाहिए त्रिपुरा कल भी हम पेपर में आया के उनकी कमियां है इसलिए हमारे चीफ मिनिस्टर साहब भी हम लोग सब मिलकर हर जगह पे अगर दस यूनिट का ब्लड डोनेशन होता है हम लोग जाते हैं ब्लड बैंक को यह बोला गया है कि जहां पे भी ब्लड डोनेशन कैंप हो जो भी ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं आप जाओ हौसला बढ़ाओ लोगों को मोटिवेट करो ब्लड डोनेशन के लिए